हेलो दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ अगर किसी को अस्थमा है, सांस की बीमारी है, सौं सौं करके सांस फूल रहा है तो उसके लिए आस्तालिन इन्हेलर है जिसमें कि सॉल्बिटामोल रहता है और ये सिप्ला कंपनी का ब्रांडेड दवाई है। और अगर इन्हेलर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा नाजोमैक एफ स्प्रे, नाजल स्प्रे। ये भी बहुत अच्छा काम करता है और इसमें ये भी सबसे बेस्ट रिजल्ट है इसका, मैक्लोड कंपनी का है। सेम चीज़ का आपके पास आस्तालिन का सिरप भी आएगा और ये सब जो है ये सबसे एडवांस दवा है। इसी फ्लो 250 एंड फ्राका टोटाकैप 200, ये डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन दिखाना है। आस्तालिन का टैबलेट भी आता है, आस्तालिन 4। और देखा जाए तो आपका डेरिफाइलिन का टैबलेट है, डेरिफाइलिन टैबलेट ये भी अच्छा काम करता है अस्थमा में। और ये काम करता है बेटनासोल टैबलेट, ये भी बेस्ट रिजल्ट है। थैंक यू वेरी मच।